विधि नहीं दीजिए। कौन विधि नहीं दीजिए, खान पान शिंगार सुमिर थे, खान पान शिंगार सुमिर थे, हर कंद बिना क्यों जी जी है, हर कंत बिना क्यों जी जी है, हर कंत बिना क्यों जी जी है, मिलने को करो उपाय, मिलने को करो उपाय, किछु हमारा आंसू प्यासी रहन दिनिया रे, आंसू प्यासी रहन दिनिया रे, रहे ना सकिए रहे ना सकिए, एक दिन रहे ना सकिए, एक दिन नानक पियावे सदा दासी संत दासी, नानक पियावे संत दासी तो प्रसाद, तो प्रसाद मेरा पिर मिले, तो प्रसाद मेरा पिर मिले, किछु हमारा नहीं चलेगा।
हार जब लगने मिले राम लोक उलाहन मिलन को करूं लाख उलाहन मिलन को करो उपाठ पड़े और वेद विचारे उपाय मिलन को करो उपाठ पड़े और भेद विचारे निवल भयंगम साधे पंच जनास्यों संग न छुटके पंच जनास्यों संग न छुटके अधिक अहम बुधवादे प्यारे इन विद मिलन न जाए मिलन को करो पाओ प्यारे इन विद मिलन न जाए मैं किए कर्म अनेक अनेक उपाय करे नहीं पावे मिलन को करो उपाय मैं किए कर्म अनेका इन विद मिलन न जाए मैं किए कर्म अनेका हार पर्यो हार पर्यो स्वामी के द्वारे दीजे बुद्ध विवेका कुछ दिन तो गुरु तेग बहादुर पातशाह दी बाणी दी लड़ी तां चल रही है उन्दे विच्चों मिले हुए कुछ सिद्धांत विचार ओ भी एक लड़ी बनदी जांदी है रात सी भजन की है क्योंकि तुक आई सी ना हर भजे हो ना हर भजे ना तीर्थ सेवे रात सब्जेक्ट सी भजन की है तीर्थ की है ते उन्दा जवाब गुरु तेग बहादुर पातशाह जी दी बाणी तो ही सी ना हर भजे हो ना गुरुजन सेवे हो भजन की ते गुरु जाने ही पाप गुरु ही तीर्थ है खैर हुण तीसरा उस दिन एक फिकरा एक लफज सी ओ सी फिर तू मौत जुग हारियो मानस दे लही मानस दे लही नानक कहत मिलन की बरिया ये लफज सी ए तेरी विछड़े होए दी जेड़ा किरत कर्म के विछड़े है उन्दे मिलन दी बरिया अवसर वारी समा युग है वेखी किते ए समान ना गुआ लें नानक कहत मिलन की बरिया
ਹੁਣ ਮੈਂ ਚਾਹੁੰਦਾ ਜ਼ਰਾ ਆਪਾਂ ਅੱਜ ਮਿਲਣ ਕੀ ਬਰੀਆ ਦਾ ਲਫ਼ਜ਼ ਵਿਚਾਰ ਲਈਏ। ਇਹ ਜਦੋਂ ਸੁਣਿਆ ਨਾਨਕ ਕਹਿਤ ਮਿਲਣ ਕੀ ਬਰੀਆ ਤਾਂ ਮਨ ਅੰਦਰ ਇੱਕ ਚਾਓ ਪੈਦਾ ਹੋਇਆ। ਉਹ ਚਾਹ ਸੀ ਮੈਂ ਵੀ ਮਿਲਾਂ, ਕਿਉਂਕਿ ਜੇ ਨਹੀਂ ਮਿਲਦਾ ਤਾਂ ਮੇਰੇ ਜੀਵਨ ਨੂੰ ਉਲੰਭ ਹੈ, ਇੱਕ ਪਲ ਪਲ ਮੇਰੇ ਜੀਵਨ ਦਾ ਗੁਜ਼ਰ ਰਿਹਾ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਜੀਵਨ ਲਈ ਇੱਕ ਉਲੰਭ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਮਿਲਣ ਕੀ ਬਰੀਆ ਹੈ ਇਸ ਲਈ ਮਿਲਾਂ। ਪਰ ਸਵਾਲ ਪੈਦਾ ਹੋਇਆ ਕਿਵੇਂ ਮਿਲਾਂ, ਉਸ ਮਿਲਣ ਦੇ ਚਾਓ ਨੇ ਬੜੇ ਉਪਾਅ ਪੈਦਾ ਕੀਤੇ, ਬੜੇ ਸਾਧਨ ਅਖਤਿਆਰ ਕੀਤੇ ਵੀ ਕਿਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮੇਰਾ ਇਹ ਉਲਾਂਭਾ ਲੈ ਜਾਏ, ਮਿਲਵਾਂ ਮਿਲ ਪਵਾਂ। ਬੜੇ ਸਾਧਨ ਪਾਠ ਪੜ੍ਹਿਓ ਔਰ ਵੇਦ ਵਿਚਾਰਿਓ ਨਿਵੇਲ ਬਿਆੰਗ, ਸਾਰੇ ਕੰਮ ਜੋ ਕੁਝ ਕੀਤੇ ਉਹ ਮਿਲਣ ਲਈ ਸੀ, ਭਾਵੇਂ ਤੀਰਥਾਂ ਦੀ ਯਾਤਰਾ ਕੀਤੀ, ਭਾਵੇਂ ਪਾਠ ਪੂਜਾ ਕੀਤੀ, ਭਾਵੇਂ ਜੋ ਕੁਝ ਵੀ ਕੀਤਾ ਮਿਲਣ ਲਈ ਸੀ। ਪਰ ਮਯੂਸ ਹੋ ਗਿਆ, ਹਾਰ ਗਿਆ। ਮਯੂਸ ਕਿਉਂ ਹੋਇਆ, ਕਿਉਂਕਿ ਇੰਨੇ ਉਪਾਅ ਕਰਨ ਨਾਲ ਵੀ ਮਿਲਣ ਵਿੱਚ ਸਫਲਤਾ ਨਾ ਮਿਲੀ। ਲਓ ਅੱਜ ਦਾ ਇਹ ਸਵਾਲ ਜਿਹੜਾ ਅਸੀਂ ਆਪਾਂ ਦੇਖਣਾ, ਲੱਖ ਉਲਾਹਣੋ ਮੋਹੇ, ਲੱਖਾਂ ਉਲੰਭੇ ਨੇ ਮੇਰੇ ਜੀਵਨ ਨੂੰ, ਜੇ ਮੈਨੂੰ ਰੱਬ ਨਹੀਂ ਹਰੀ ਨਹੀਂ ਮਿਲਦਾ। ਲੱਖ ਉਲਾਹਣੋ ਮੋਹੇ, ਹਰ ਜਬ ਲਗਨੇ ਮਿਲੇ ਰਾਮ, ਮਿਲਣ ਕੋ ਕਰੋ ਬਾਰ। ਮਿਲਣ ਲਈ ਬੜੇ ਅਖਤਿਆਰ ਕੀਤੇ। ਆ ਜਿੰਨਾ ਕੁਝ ਧਰਮ ਦੇ ਖੇਤਰ ਵਿੱਚ ਹੋ ਰਿਹਾ ਹੈ ਸਾਰਾ ਕੁਛ ਮਿਲਣ ਦੇ ਵਿਚਾਰ ਨਾਲ ਹੀ ਹੋ ਰਿਹਾ। ਇਹ ਗੱਲ ਵੱਖਰੀ ਹੈ ਕਿ ਹਰ ਕੋਈ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਮਿਲਿਆ ਹੋਇਆ ਆਖਣ ਲੱਗ ਪਿਆ ਹੈ, ਮਿਲਿਆ ਜਾਂ ਨਹੀਂ ਮਿਲਿਆ ਇਸ ਦਾ ਕੋਈ ਸਬੂਤ ਨਹੀਂ, ਉਹਦੀ ਕੋਈ ਪਰਿਭਾਸ਼ਾ ਨਹੀਂ। ਸਤਿਗੁਰੂ ਨੇ ਬਾਣੀ ਵਿੱਚ ਆਖਿਆ ਕਾਟਣਾ ਕਿ ਨਹੀਂ ਕਹਾਇਆ। ਹੁਣ ਜਿੰਨੇ ਲੋਕ ਭਾਵੇਂ ਮੰਦਰਾਂ ਵਿੱਚ ਭਾਵੇਂ ਮਸੀਤਾਂ ਵਿੱਚ ਭਾਵੇਂ ਗਿਰਜਿਆਂ 'ਤੇ ਭਾਵੇਂ ਤੀਰਥਾਂ 'ਤੇ ਭਾਵੇਂ ਜੰਗਲਾਂ ਵਿੱਚ ਸਾਰੇ ਮਿਲਣ ਦੀ ਗੱਲ ਹੀ ਕਰਦੇ ਸਨ, ਅਤੇ ਉਹ ਆਪਣੇ ਆਪ ਵਿੱਚ ਇੰਨੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸਿਰੜੀ ਸਨ ਕਿ ਇਹ ਮੰਨਣ ਲਈ ਵੀ ਤਿਆਰ ਨਹੀਂ ਸਨ ਕਿ ਅਸੀਂ ਨਹੀਂ ਮਿਲ ਸਕੇ। ਕਾਟਨਾ ਕਿ ਨਹੀਂ ਕਹਾਇਆ, ਸਭ ਕਹਤੇ ਹੈ ਪਾਇਆ ਗੁਰਬਾਣੀ। ਮੈਂ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹਰ ਗੱਲ ਦਾ ਜਵਾਬ ਸਾਨੂੰ ਬਾਣੀ ਵਿੱਚੋਂ ਮਿਲੇ। ਗੁਰੂ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਮੈਂ ਦੇਖਿਆ ਕਿ ਕਿਸੇ ਨੇ ਵੀ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਘੱਟ ਨਹੀਂ ਆਖਿਆ ਕਿ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਮਿਲ ਸਕਿਆ। ਘੱਟ ਨਾ ਕਿ ਨਹੀਂ ਕਹਾਇਆ, ਸਭ ਕਹਤੇ ਹੈ ਪਾਇਆ। ਸਾਰੇ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਮਿਲ ਗਿਆ, ਸਾਨੂੰ ਮਿਲ ਗਿਆ। ਪਰ ਮਿਲਣਾ ਹੈ ਕਿ ਅੱਜ ਆਪਾਂ ਇਹ ਸਮਝਣਾ। ਗੁਰੂ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਮਿਲਣ ਕੋ ਕਰੋ ਉਪਾਅ, ਉਪਾਅ ਮਿਲਣਾ ਹੈ ਕਿ ਪ੍ਰਭ ਮਿਲਣੇ ਕੀ ਹੈ ਨਿਸ਼ਾਨੀ। ਹਰ ਗੱਲ ਦਾ ਜਵਾਬ ਬਾਣੀ ਵਿੱਚ ਗੁਰੂ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਪ੍ਰਭੂ ਦੇ ਮਿਲਣ ਦੀ ਨਿਸ਼ਾਨੀ ਕੀ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਹਰ ਕੋਈ ਕਹਿੰਦਾ ਮੈਂ ਮਿਲ ਗਿਆ, ਬਲਕਿ ਜਿਹੜੇ ਨਹੀਂ ਮਿਲੇ ਉਹ ਤਰਸ ਰਹੇ ਨੇ, ਤੜਪ ਰਹੇ ਨੇ। ਕਿਵੇਂ ਮਿਲ, ਇਸ ਸ਼ਬਦ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਤੜਪ ਹੈ। ਆਪਣੇ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਵੀ ਕੀਰਤਨ ਕਰ ਰਹੇ ਸਨ, ਉਸ ਵਿੱਚ ਵੀ ਸ਼ਬਦ ਵਿੱਚ ਤੜਪ ਸੀ, ਸ਼ਬਦ ਸੀ। ਮੋਹਨ ਨੀਂਦ ਨਾ ਆਵੇ,
हार कज्जर बस्तर आभरण कीने कियो श्रृंगार मिलन के ताई हार ना मिले। गुरबाणी पढ़िए, बहुत कुछ मिल रहा है, बड़ा स्पष्ट मिल रहा है। कियो श्रृंगार मिलन के ताई हार ना मिले, सखी का जल हार तंबो सबो किछ साजेया, सोले किए श्रृंगार के अंजन पाजेया, जे कर आवे कंत किए श्रृंगार मिलन के ताई हार कज्जर बस्तर अभरण कीने उड़ीनी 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 कब घर आवे कब घर आवे। शरण सुहागन जिन्नी सखी सहरावे तिन पूछो की जाए शरण सुहागन, चरण शीश धर जिन्हें मिले है उन्हें चरण ते मैं शीश रखना। क्यों? क्योंकि पूछना चाहना तुहानू कि मैं मिले है। शरण सुहागन चरण शीश धर लालन मोहे मिलावो, लालन मोहे मिलावो कब घर आवे री, कब घर आवे री। अगले पासे जवाब है, हुण वो जवाब ये समझांदा है पर असी समझ नहीं रहे, इसलिए तड़प रहे हैं। गुरु बाणी और आकर जवाब की है, सुनो सहेली मिलन बात का जवाब है। पहली विच सवाल है, सरन सुहागन चरण शीस धार लालन मोहे मिलावो, ते फिर जवाब है बड़ा खूबसूरत दो हरफी जवाब है, सुनो सहेरी हे तड़प रखन वाली मेरी जीव आत्मा सहेली सुन ले, मेरे को जवाब मंगनी है ना कि मैं मिला मिला। सुनो सहेरी मिलन बात कहो, मिलन की गल सुननी है ता इको गल है, सगरो अहंग मिटावो। अहंग का मतलब अहंकार, हो मैं क्योंकि हो बीत गए हो बीचो, क्योंकि हो दी दीवार दरम्यान विच खड़ी है जिहड़ी रब नूं मिलन नहीं दिंदी, उहदी होंद नहीं कबूलदी। सगरो अहंग मिटावो तो घर ही लालन पावो। सखी सहेली को समझावे गुरबाणी है, सखियां बै सखियां जस गावे गावन हो रही की है, आ सत्संग संगत की है। इत्थे संगत विच सारियां सखियां ने सहेलियां ने एक दूजे कोलों रब दी गल सुनना पढ़ना ते समझना चाहदियां, संगत दा अर्थ इहो ही है। इत्थे आउण दा संगत च बैठण दा ਇਹ ਮਤਲਬ ਨਹੀਂ ਕਿ ਅਸੀਂ ਆ ਕੇ ਕੇਵਲ ਸੁਣ ਕੇ ਕੁਛ ਚਲਾ ਜਾਣਾ ਹੈ, ਕੜਾ ਪ੍ਰਸ਼ਾਦ ਦੀ ਦੇਗ ਲੰਗਰ ਲਈ ਅਰਦਾਸ ਕੀਤੀ ਪੂਰਾ ਹੋ ਗਿਆ, ਨਹੀਂ। ਇੱਥੇ ਬੈਠ ਕੇ ਅਸੀਂ ਰੱਬ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਸਮਝਣੀਆਂ ਸੁਣਨੀਆਂ ਅਤੇ ਸਮਝਣੀਆਂ, ਉਹਦੇ 'ਤੇ ਚੱਲਣ ਦੇ ਤਰੀਕੇ ਬੈਠ ਕੇ ਸਮਝਣੇ ਨੇ। ਸਤਸੰਗ ਇਸੇ ਲਈ ਹੈ। ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ
सखी सहेली को समझावे क्यों कठिया होंदिया ने सतगुरु ने बाणी में चखे आवो बहने गल मिले आवो बहने गल मिले अंक सहेलड़िया मिलके करे कहानियां आओ सत्संगियो आपां बैठ के रब दी गल प्रभु दी गल सुनिए ते समझिए पहला ता ए रब है कि रात भी आया सी ओके उनका शरीर च है कोई रात आपां इत्थे खड़े सां कि ओ फुल विच खुशबू वांगू है गुण है ते उनदे नाल मिलिया किवें जाए ਜਿਹੜੀ ਖੁਸ਼ਬੂ ਨੂੰ ਗਲਵਕੜੀ ਕਿਵੇਂ ਪਾਈ ਜਾਏ ਮੈਂ ਹੈਰਾਨ ਹਾਂ ਗੁਰਬਾਣੀ ਵਿੱਚੋਂ ਮੈਨੂੰ ਐਸੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਐਸੇ ਜਵਾਬ ਮਿਲ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਜਿਹਦੇ ਬਾਰੇ ਬਹੁਤ ਕੁਝ ਸੋਚਣਾ ਪੈਂਦਾ ਗੁਰੂ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਜਿਹਦਾ ਸਰੀਰ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਉਹਨੂੰ ਗੁਲਵਕੜੀ ਵਿੱਚ ਕਿਵੇਂ ਲਵਾਂ ਸਤਿਗੁਰੂ ਨੇ ਬਾਣੀ ਵਿੱਚ ਆਖਿਆ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਉਹਦਾ ਸਰੀਰ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਅਤੇ ਮੇਰਾ ਵੀ ਸਰੀਰ ਜੇ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਮੈਂ ਗਲਵਕੜੀ 'ਚ ਲਵਾਂ ਸਤਿਗੁਰੂ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਰੋਲਾ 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 ਦਾ ਮਤਲਬ ਹੁੰਦਾ ਜਿਹਦੇ ਪੈਰ ਨਾ ਹੋਣ ਤੁਰ ਨਾ ਸਕਦਾ ਹੋਵੇ ਟੁੰਡਾ ਉਹਨੂੰ ਕੰਜਣ ਜਾਂਦੇ ਹੱਥ ਨਾ ਹੋਣ ਅੰਧਲਾ ਉਹਨੂੰ ਕੰਜਣ ਜਾਂਦੀਆਂ ਅੱਖਾਂ ਨਾ ਹੋਣ ਰੋਲਾ ਟੁੰਡਾ ਅੰਧਲਾ ਕਹਿ ਗੱਲ ਲੱਗੇ ਦਹਾਏ ਕਿਵੇਂ ਜਾ ਕੇ ਗੱਲ ਵਕੜੀ ਪਾਵੇ ਮਿਲਾਪ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਕੁਝ ਸਮਝਣ ਵਾਲਾ ਹੈ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਮੈਂ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਉਹ ਪੈਰ ਨਹੀਂ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨਾਲ ਚੱਲਿਆ ਜਾ ਇਹ ਪੈਰ ਹੋਰ ਨੇ ਇਹ ਗੁਰਦੁਆਰੇ ਚੱਲ ਕੇ ਆ ਸਕਦੇ ਨੇ ਰੱਬ ਤੱਕ ਗੁਰੂ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚ ਪੈਦਾ ਇਹਨਾਂ ਨਾਲ ਪੈਰਾਂ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਰੋਲਾ ਜਿਹੜੇ ਪੈਰ ਗੁਰੂ ਤੱਕ ਚੱਲ ਕੇ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਨਾ ਉਹ ਪੈਰ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਰੋਲਾ ਜਿਹੜੇ ਹੱਥਾਂ ਨਾਲ ਗੁਰੂ ਨੂੰ ਗਲਵਕੜੀ ਪਾਈ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਉਹ ਹੱਥ ਵੀ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਟੁੰਡਾ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਅੱਖਾਂ ਨਾਲ ਗੁਰੂ ਨੂੰ ਪਛਾਣਿਆ ਜਾ ਸਕਦਾ ਹੈ ਉਹ ਅੱਖਾਂ ਵੀ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਤਾਂ ਰੁਮਾਲਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਗੁਰੂ ਨੂੰ ਮੱਥਾ ਟੇਕ ਕੇ ਚਲਾ ਜਾਂਦਾ ਰੋਲਾ ਟੁੰਡਾ ਅੰਧਲਾ ਕਹਿ ਕਲ ਲੱਗੇਂਦਾ ਹੈ ਅਤੇ ਅਗਲੇ ਪਾਸੇ ਜਵਾਬ ਹੈ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਸਾਰੇ ਸਾਧਨ ਦੱਸਣਾ ਤੂੰ ਮਿਲਣ ਵਾਲਾ ਬਣ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਪੈ ਕੇ ਚਰਨ ਅਗਲਾ ਸਲੋਕ ਹੈ ਉਹਦੇ ਪੈ ਵਿੱਚ ਹੁਕਮ ਵਿੱਚ ਰਹਿਣਾ ਇਹ ਇੱਕ ਰਸਤਾ ਚਰਨ ਨੇ ਜਿਹਨਾਂ ਨਾਲ ਚੱਲ ਕੇ ਜਾ ਸਕਣਾ ਅਤੇ ਕਰ ਭਾਵਨਾ ਦੇ ਸ਼ਰਧਾ ਦੇ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਦੇ ਹੱਥ ਨੇ ਜਿਹਨਾਂ ਨਾਲ ਤੂੰ ਗਲਵਕੜੀ ਪਾ ਸਕਣਾ ਪੈ ਕੇ ਚਰਨ ਕਰ ਭਾਵ ਕੇ ਲੋਇਨ ਸੁਰਤ ਕਰੇ ਜਿਹੜੀ ਤੇਰੀ ਸੁਰਤੀ ਦੀ ਇਕਾਗਰਤਾ ਹੈ ਉਹ ਤੇਰੀਆਂ ਅੱਖਾਂ ਨੇ ਪੈ ਕੇ ਚਰਨ ਕਰ ਭਾਵ ਕੇ ਲੋਇਨ ਸੁਰਤ ਕਰੇ ਨਾਨਕ ਕਹੇ ਸਿਆਣੀਏ ਇਉਂ ਕੰਤ ਮਿਲਾਵਾ ਹੋਏ ਕਿੱਡਾ ਸੌਖਾ ਆਸਾਨ ਸਿੱਧੇ ਤਾਂ ਸਰਬਦਾ ਸਮਝਾ ਰਹੇ ਨੇ ਗੁਰੂ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਸਖੀ ਸਹੇਲੀ ਕੋ ਸਮਝਾਵੇ ਸੋਈ ਕਮਾਏ ਸੋਈ ਕਮਾਏ ਜੋ ਪਿਰ ਭਾਵੇ ਸਾ ਸੁਹਾਗਣ ਅੰਕ ਸਵਾਵੇ ਗਰਭ ਗਹਿਲੀ ਮਹਿਲ ਨਾ ਪਾਵੇ
अहंकार तेरे राह च रुकावट बने। तू अपनी मर्जी अपनी विचारधारा लागू करना चाहना है, गुरु दी रब दी विचारधारा उनका सिद्धांत उनका सुभा तेनू पसंद नहीं, मेल किवें हो गए? क्योंकि वो शरीर तो है नहीं, वह तो सुभा है, गुण की ने सुभा। क्यों बार बार गुरु एक गल कह रहा है? सतगुरु कहते हैं जाए पुछो सुहागनी, जाए पुछो सुहागनी तुसी रावे आ किन्नी गुणी, ते जवाब सहज संतोख शिंगारे आ मिठा बोलनी, फिर रिसालू तो मिले, फिर रिसालू तो मिले जा गुर का शब्द सुनी। तरीका सुन लाए उदे सुभा नू समझ, ते जिस दिन उनका हुक्म मनना शुरू कर दिता हुई उनके सुभा नू अपना लियो ही, प्रवान कर लियो ही, एक्सेप्ट कर लियो ही, उनके सुभा नू पसंद कर लियो ही, उस दिन तेरा सुभा तेरे कर्म ते उनके कर्म मिल जाएंगे। एहो मिलाप क्योंकि वो शरीर नहीं सुभा है। मैं एक बार अर्ज की सी बाबा कबीर जी दे ये लफज बड़े विचारन वाले ने, जिन्हें आख्या बाबा कबीर जी ने संतन संग कबीरा बिगड़े हो, ते अगले लफसन सो कबीर राम में हो निभरे हो, राम कबीरा एक मैं है, कोई ना सके पछाणी गुरबाणी, राम ते कबीर एक हो गया, उन्हां दी पछाण भी वखरी नहीं रही। ते मैं आख्या केडी अजीब गल है, कबीर जिहड़ा है उनका कुछ उनकी शक्ल बदल गई, कबीर दी हाइट बदल गई, उनका सुभा बदल गया। जदों भी किसी नाल मिलाप होंदा ना सुभा करके होंदा है, दो दोस्त भी हों उनका सुभा ना मिलता होवे कदी दोस्ती नहीं रहिंदी। पति स्त्री बड़ी नेड़ता का संबंध है, जीवन साथी आखते हैं, पर दोवां का सुभा ना मिले, आदत ना मिले, कदी निभदी नहीं। इसलिए मिलाप है ही सुभा, गुरु ने बाणी विच आख दिता, हर गल का जवाब बाणी विच है। गुरु कहते हैं जो दिल मिलिया सो मिल रहा, दिल मिलना की है, सुभा मिलने फलाने दे, मेरा तो उनका दिल मिल गया, भाव सुभा मिल गया, आदत मिल गई, हुण जो कुछ वह कहता है वह मैं उनके तो मुनकर नहीं, जो मैं आखा वह मनता है। जो दिल मिलिया सब मिल रहा, मिलिया कहीं रे सोई जे वो तेरा लोची है, जिन्ना मर्जी लोचा पैदा कर लै ते आख मैं रब नू मिला, रब नू मिला, उलाने उलान मेरे तेरे जीवन में है ना, पर तेनू अजे मिलना आया नहीं। ये मिलना आना की है उनके नाल सुभा मेल, आदत शरीर तो है नहीं, जिन्हों तू गोलकड़ी गलवकड़ी पा लेंगा वह सुभा है, तो सुभा उनका की है, उनके च गुस्सा नहीं, असी इन्ने गुणा करी जाने फिर भी सानू रोटी दे जाता, फिर भी सानू सुवास दे जाता, उन्हें जो कुछ इन्ना वड्डा धनी है उन्हें सानू अखां दित्तियां, नक दिता, पैण जय प्रसाद सुने करण नाद, जय प्रसाद पेखें बिस्माद, जय प्रसाद बोले, सब कुछ दे जाता, कोई बिल नहीं भेजता। मैं एक बार की इन्नी देर दे सुवास दे जाता है, पवन दिती सू उन्हें कभी बिल नहीं मंगया, तो जे सुवास रुकन रुकन लग पैण तो मनुख कई बार ऑक्सीजन दे सिलेंडर ना ला देने, डॉक्टर ला देंगे,
पर उन्हां दी कोई कीमत है। कुछ घंटे ही भावें वो बनावटी सांस देन पर उन्हां दा बिल आ जांदा है डॉक्टर वालों हॉस्पिटल वालों। ये रब दा सुभाव है, रब दे सुभाव विच दान करना है ते दान दी कीमत नहीं होंदी। दान दी कदी जिहड़ी कीमत मंगे जाए वह तो दान ना रहा, ते जिहड़ा दान ना कर सके वह दाता ना रहा। ते गुरु अपनी रसना तो आखदे ने सो प्रभ दाता तू प्रभ दाता दान मत पूरा, तू प्रभ दाता दान मत पूरा हम थारे भिखारी जियो। तू दाता है, मैं दाता नहीं बन सकता, मैं दान लफज वरतना होया ना कुछ खूब फुरलाने गुरुद्वारे दान किया पर नाल मेरे नाम की प्लेट लग जानी चाहिए। इन्ना उन्हें रब ने तो कोई प्लेट नहीं ली साढ़े ते, मैं इन्नी देर दे सवास दे रहे हैं, रोटी दे रहे हैं, पानी दे रहे हैं, वो दिखावा नहीं करता। जे कीमत मंगे तो वह दाता नहीं हो सकता। ये सुभाव है, बहुत कुछ समझ वाला है गुरबाणी विच। रब प्रति हरि प्रति असी तो भुलेखियां विच पै के एक बुत प्रस्ती दे रूप विच रब नूं पूजना शुरू कर दिता है। केवल फोटोआं नूं पूजना, केवल मूर्तियां नूं पूजना, रब सी सुभा गुण आदतां उन्हां नूं एकत्र करके हिरदे च वसाया ना, उनका रूप असी अपने रूप में प्रवेश न कर होन दिता, तो असी आखिया खोरे रब न मिलना आसान है। तो गुरु ने यो गल आखी, कहन लगे यो कारण है जीवन सारा गुजर गया, सारा जीवन उलंबे ही उलंबे रह गया, जेड़ा उलंबा लाना सी गुरु रब न मिल के वह न लथा। बड़े उपाव किते, बड़े साधन बनाए पर मिल न सकिया। गुरु कहते हैं मिलन का करो उपाय, लाख उलाहन मोहे लाख उलाहन मोहे हर जब लग ने मिले जब लगने मिले राम, मिलन को करो उपाय, मिलन को करो बड़ा लंबा है। जिन्ने दिन
इसलिए गुरु ने कह दिता हे मेरे प्रभु तेरे गुण इतने मैं एक ना जानिया, तेरे गुण बहुत है मैं एक ना जानिया, किन्ने कौन दे गुण ने, किन्ने क साधन ने, की उनका रूप है, की उनदियां बख्शां ने, इन्ना कुछ मानन समझ लई सानू जीवन चाहिए। मैं आखा भी एक दो दिन चार दिन च आप समझ लव, जिन्ना क समझ लीए उन्ना ही चंगा है। आओ भैने गल मिले अंश मिल के करें कहानियां समर्थ कंत किया, मिलके करिए कहानियां समर्थ कंत किया। आप सत्संग जुड़िए, केवल रब दियां प्रभु दियां जिन्नियां गल्लां कर सक जिन्ने समझ सकिए। सब तो पहला समझना एक है कि रब शरीर नहीं, रब शरीर नहीं, रब गुण है, रब सुभाव है, रब आस्तान है। इसलिए सूक्ष्म है। मैं एक बार एग्जाम्पल दी सी भी सतगुरु बाणी विच कहिंदे ने रब दिल ते बैठा है, दिल में खोज दिलो दिल खोजो, यही ठोर मुकामा है, उनका टिकाणा है। तो मैं क्या दिल के संबंध में तो लोग आखते हैं फलाने आ गल कही मेरा दिल टुट गया है, किसी की एक गल नाल दिल टुट जाता है, इन्ना नाजुक है, इन्ना नाजुक है कि किसी की एक गल कहने नाल दिल टुट जाता है। तो जिहड़ा दिल एक गल नाल टुट जाता है वह रब दे बहन नाल भी टुटदा, रब कितना सूक्ष्म होगा, उत्ते बहन नाल भी नहीं टुट टुटना। इसलिए दिल में खोज दिलो दिल खोजो, यही ठौर मुकामा, यही ठौर मुकामा, उनका घर समझन लई, दिल नू उनका घर बनान समझन लई सानू उनका रूप सुभा करके जानना होगा। वो बिल्कुल शरीर नहीं, भावें किसी के गुरुद्वारे मंदिर ठाकर द्वारे शिव द्वारे जाओ उत्थे मूर्तियां ने, इत्थे भी एक ख्याल करियो केवल श्री गुरु ग्रंथ साहिब नू रुमालियां विच मत्था टेकन वाली तां वो मूर्ति पूजा ही बन जाएगी फिर नहीं। इत्थे है शब्द दी विचार, शब्द नू समझना, कदी रुमालियां तो अंदर अखरां तो अगे भी कुछ समझिए। सतगुरु ने बाणी विच क्यों आख्या है, कहन लगे दृष्टमान अखर है जेता, जिन्ना अखर है वह दृष्टमान है, अखां नाल दिसदा है। अखरां करके असीं पढ़ने आ ना श्री गुरु ग्रंथ साहिब दा पाठ, गुरु कहिंदे नहीं रबे नहीं रबे दे अंदर है, दृष्टमान अखर है जेता, नानक पार ब्रह्म निर्लेपा। गुरबाणी हर गल का जवाब, ताश असी गुरबाणी में समझ लीए, साडा भी भुलेखा दूर हो जाए रब की है, असी तो रब न कुछ होर समझ बैठे हैं। गुरु कहते नहीं वह सुभा है, आदतां ने, जदों असी उन्दे वाला सुभा निम्रता प्यार मिठ बोलड़ापन पर उपकार ये उन्दे गुण ने, जदों असी ये पैदा कर लवेंगे अपने अंदर तां विश्वास करो रब ते साडे विच कोई वक्खरा भेद नहीं रहा। सानू किते होर जंगलां विच गुरद्वारियां विच मंदरां विच रब ढूंढन नहीं जाना पवेगा, नहीं जाना पवेगा। सिर्फ सानू ये गल समझन दी लोड़ है, जिन्नू असी रब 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 करी जाने वो है कि इन्हां शब्दां नाल। खिमांदा जा चुका, फतेह बुलाओ, वाहिगुरु जी का खालसा, वाहिगुरु जी की फतेह।